अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सैयद मुमताज़ अली शाह और आज मैं आपको एक न्यू ट्रिक बताऊंगा कि मोबाइल का जो म्यूज़िक साउंड है उसे कैसे इंक्रीज़ किया जाता है। तो चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जो आपको है MX प्लेयर डाउनलोड कर लेना है और इसमें जाकर कोई भी सॉन्ग आप प्ले करें। प्ले करने के बाद अभी मैं आपको ये इसका म्यूज़िक सुनाता हूँ। दोस्तों अभी आपने ये म्यूज़िक सुना, अभी इसे इंक्रीज़ करते हैं। और दोस्तों अभी आपने देखा कि मैंने कैसे इस साउंड को इंक्रीज़ किया। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, सैयद मुमताज़ अली शाह। थैंक यू।